बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं पाक टेक्नोलॉजीज़। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान में F16 फाइटर जेट की तादाद कितनी है। तो फ्रेंड्स, F16 फाइटर जेट दोस्तों ये पाकिस्तान में आज से कबल 27 साल पहले पाकिस्तान की एयरफोर्स में शामिल हुआ था और ये आज तक कारगर साबित हो रहा है। तो दोस्तों, हाल ही में ही पाकिस्तान के F17 थंडर और F16 ने मिलकर भारत के MiG-21 को गिराया था। तो दोस्तों, F16 और उसकी खूबियों के बारे में हम आपको बताएंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी नई वीडियो की अपडेट मिल सके। फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे F16 फाइटर जेट के बारे में और उसकी रफ्तार के बारे में और उसकी खूबियों के बारे में और उसमें कौन कौन सी मिसाइलें लगी हुई हैं और वो क्या एटॉमिक पावर इस्तेमाल कर सकता है या नहीं, उसमें वो कितनी एटॉमिक मिसाइलें ले जा सकता है एक ही वक्त में और वो कितने वक्त तक आसमान में उड़ा रह सकता है। तो फ्रेंड्स, तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे F16 की रफ्तार। तो दोस्तों, F16 की रफ्तार है 2000 से 2523 किलोमीटर प्रति घंटे की। तो दोस्तों, F16 पाकिस्तान में जब आया था तो उसकी ब्लॉक 1 था, पाकिस्तान ने उसको प्रमोट किया, ब्लॉक 2 बनाया और फिर से उसको प्रमोट किया, ब्लॉक 3 बनाया। तो फ्रेंड्स, जैसे अभी पाकिस्तान ने F17 थंडर का ब्लॉक 3 बना लिया है और वो पाकिस्तान की एयरफोर्स में शामिल होने जा रहा है जो 14 अगस्त को होगा दोस्तों, जो पाकिस्तान का आज़ादी का दिन है। तो दोस्तों, F16 फाइटर जेट का ब्लॉक 3 अमेरिका ने बनाया था और वो अब पाकिस्तान की एयरफोर्स में शामिल है। तो आज हम आपको ये भी बताएंगे कि F16 फाइटर जेट में कौन कौन सी मिसाइलें तैनात की जाती हैं पाकिस्तान में। दोस्तों, हवा से हवा में मार करने वाली मैच्योर मिसाइल कौन सी है? एमराम मिसाइल। दोस्तों, एमराम मिसाइल अमेरिका, चाइना जैसे देश इस्तेमाल करते हैं। तो पाकिस्तान के F17 थंडर हो या F16 हो या मिराज हो, दोस्तों कोई भी तैयारा हो, पाकिस्तान के हर तैयारे में एमराम मिसाइल तैनात की गई है, जैसे कि कोई काल बन के टूटती है जो। दोस्तों, पाकिस्तान के F16 ब्लॉक 3 पाकिस्तान में भी आ चुके हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान में F17 थंडर कितने हैं और F16 कितने हैं, वो हम आपको बताएंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, F16 फाइटर जेट, दोस्तों आपने कितने ही वीडियो देखे होंगे पर ये नहीं देखा होगा कि किसी ने ये नहीं बताया होगा कि पाकिस्तान में F16 की तादाद कितनी है। तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे पाकिस्तान में F16 की तादाद क्या है। दोस्तों, पाकिस्तान में F16 फाइटर जेट ब्लॉक 1 से लेकर ब्लॉक 3 तक पाकिस्तान में उसकी तादाद है 150 से 180 तक। आप जानते हैं कि हमारी वीडियो इंशाल्लाह सबसे अच्छी होगी और सबके बराबर होगी। तो दोस्तों, वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी नई वीडियो की अपडेट मिल सके। थैंक्स फॉर वाचिंग।